बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज हम बाहर निकलने लगे थे कहीं आउटिंग के लिए। काफ़ी अच्छा हो गया, घर से बाहर नहीं निकले, बच्चे भी ठीक नहीं थे। तो आज हम बाहर जाएंगे तो मैं आपके साथ इसको शेयर करूँगी। ये मैंने बच्चों के कपड़े निकाल के रेडी कर लिए हैं। नाश्ते में आज मैंने सिंपल सा बस मिल्क शेक और जैम और ब्रेड रखा है। बच्चों वैसे तो बच्चे डेली पराठा खाते हैं और ऑमलेट। आज बच्चों ने कहा मम्मा हम हल्का फुल्का सा करेंगे। अभी नाश्ता करते हैं और फिर रेडी हो के आपको मिलते हैं दोबारा। बच्चे भी अब रेडी हो गए हैं, अब हम गाड़ी में जाएंगे और जहाँ जहाँ जाएंगे आपके साथ। कैमरे में शूट किया है। ये देखिए व्यूअर्स, हम एसटीएस होटल में रास्ते में थे। घर से निकलते निकलते लेट हो गए तो बच्चों को भूख लग गई। तो यहाँ पे हमने बच्चों के लिए ये बिरयानी मंगवाई और कीमा और साथ में गरम गरम रोटी और रायता। बच्चे ये खाएंगे और मैं और मेरे हस्बैंड चाय पियेंगे। जो भी यहाँ पे आए इनकी चाय और खाना इतना टेस्टी है एसटीएस होटल का, ज़रूर यहाँ पे रुकें और खाना एंजॉय करें। अभी हम मोटरवे पे आ गए हैं। अभी हम सुपर इम्तियाज़ मार्केट जाएंगे। बच्चों ने कहा मम्मा आप मोटरवे का भी छोटा सा क्लिप ले लें। मौसम सुबह बहुत प्यारा था, अभी फिर से धूप निकल आई है। अभी हम सुपर मार्केट जाके आपको मिलते हैं। इम्तियाज़